हेलो व्यूअर्स, मैं आशा रखता हूँ आप सब लोग अच्छे हैं। तो आज मैं इस वीडियो में आपको एक ऐप के बारे में बताऊंगा जो आपके मोबाइल को हॉट होने से रक्षा करेगा। तो उस ऐप का नाम है कूलर मास्टर। तो सीपीयू कूलर मास्टर, ये ऐप बहुत ही अच्छा है। तो अगर आप इस ऐप को इंस्टॉल करते हैं, मैं आपको गारंटी दे सकता हूँ कि आपका मोबाइल अगर ओवर हॉट हो जाता है तो ये उसको ओवर हॉट होने से रक्षा करेगा। तो चलिए देखते हैं कैसे इस ऐप को इंस्टॉल करते हैं और ओपन करते हैं। तो चलिए, आप जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने ऑलरेडी इसको इंस्टॉल कर चुका हूँ। तो मैं जस्ट आपको डेमो दिखाता हूँ कि कैसे इसको इंस्टॉल करते हैं। तो सबसे पहले आप प्ले स्टोर ओपन कीजिए। तो प्ले स्टोर ओपन करने के बाद यहाँ पर सर्च बार में आके आप लिखिए CPU कूलर मास्टर। मैंने ऑलरेडी सर्च दिया था तो यहाँ पर आ चुका है। तो मैं जस्ट यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ CPU कूलर मास्टर फ़ोन। तो जस्ट यहाँ पर जब आप सर्च करेंगे, सर्च करने के बाद ये फर्स्ट में ही है CPU कूलर मास्टर। तो मैं आप इसको ओपन करता हूँ। मैं जस्ट यहाँ पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप इसका रेटिंग पॉइंट दे सकते हैं 4.5 और इसको ऑलरेडी 10 मिलियन लोगों ने डाउनलोड कर चुका है। तो आप सब लोग समझ ही रहे होंगे कि ये ऐप कितना अच्छा है। तो इस ऐप को अगर आप इंस्टॉल करते हैं तो मैं आपको बोल सकता हूँ कि गारंटी से बोल सकता हूँ कि आपका CPU या आपका एंड्रॉयड मोबाइल आपको ज़्यादा गर्म नहीं होगा। और अगर गर्म होता है तो इसका ये आप इसका यूज़ कीजिएगा और ये आपके मोबाइल को ठंडा रहेगा। तो चलिए देखते हैं कैसे ये वर्क करता है। तो मैं इस ऐप को जस्ट ओपन करूँगा क्लिक करके। तो क्लिक करके ओपन करने के बाद यहाँ पर आप दिखाई दे रहा है कि मेरा मोबाइल का टेम्परेचर कितना है। तो मेरा मोबाइल का टेम्परेचर 34.7 सेल्सियस। तो यहाँ पर आप मेरे CPU और यहाँ पर रैम का देख सकते हैं 82 और 80। तो मैं आप यहाँ पर आपको जो करना है, आपको यहाँ डिटेक्ट ओवर हीटिंग एप्स यहाँ पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद क्या होगा मैं आपको बोल देता हूँ कि यहाँ पर क्लिक करने के बाद ये आपके पूरा मोबाइल को स्कैन करेगा और जिस ऐप आपके मोबाइल को ज़्यादा हिट कर रहा है उस ऐप को ये खोजता है और वो आपको बोलता है तो कैसे इसको क्या करना है। तो यहाँ पर आने के बाद आपको यहाँ पर जस्ट ये यहाँ पर क्लीन अप पर क्लिक करना है। तो मैं क्लीन अप पर क्लिक कर देता हूँ। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल कूल हो जाएगा और आपका मोबाइल गर्म कम होगा। तो ऐसे ही आप लोग आपका CPU को गर्म होने से रोक सकते हैं और आपके मोबाइल को ठंडा रख सकते हैं। तो आप देखिए मेरा मोबाइल का टेम्परेचर कम हो रहा है, अब 33.7 सेल्सियस है, जो बहुत ही अच्छा है। तो दोस्तों, अगर मेरे इस वीडियो को आप अच्छा लगा हो और इस वीडियो से आप अगर कुछ सीखा है तो मेरे इस चैनल पर सब्सक्राइब करेंगे। तो सब लोग को धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए। मैं आशा रखता हूँ आप लोग हमारे चैनल पर सब्सक्राइब करेंगे। और अगर आप सब्सक्राइब करेंगे तो हमें उत्साह मिलेगा और जिससे हम आपको और अच्छे अच्छे वीडियो आपको डिलीवर कर सकेंगे। तो सब लोग को धन्यवाद। मैं आशा रखता हूँ आप लोग सामान सब्सक्राइब करेंगे।